जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। टुडे द टॉपिक फॉर द डिस्कशन विल बी स्टार्टिंग फ्रॉम द बेसिक एलिमेंट्स ऑफ अ कंपोनेंट मॉडल दैट वी हैव डिस्कस्ड यस्टरडे, जिसको हमने कल डिस्कस किया था। थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन इसकी यहाँ पे मौजूद है। एलिमेंट्स ऑफ अ कंपोनेंट मॉडल, इसमें जो पहली चीज़ हमने देखी थी दैट वॉज इंटरफेसिस। इसमें क्या है जी, कॉम्पोनेंट्स are defined by specifying their interfaces. As we know that, हम सब जानते हैं कि they are defined by specifying their interfaces. ठीक है, interfaces के जरिए ही इनकी specification define की जाती हैं. The component model specifies how the interfaces should be defined and the elements. ठीक है, the such as operation names, parameters and exceptions which should be included in the interface definitions. Means के कैसे आपके interfaces आपके define होने चाहिए, कौन कौन से elements के लिए, और उसमें different operations के name, उसके parameters, exceptions, ठीक है, ये सारी की सारी आपकी interface definition में उसका शुमार होना चाहिए. They must be included in the interface definition. That is what we were talking about in the previous figure there. You can see yesterday जो हमने देखी थी. Next one is our usage information, the second block, this one, usage information. In order for components to be distributed and accessed remotely, for the components to be distributed, उनके distribute होने के लिए और उनके access को जब हमें remotely access करना है, क्या requirement है, क्या जरूरत है? They need to have a unique name or handle associated with them. They must have a particular unique distinction इनकी होनी चाहिए. They must have unique name या handle जो उनके साथ associated होगा, ताकि हम उनको access कर सकें remotely या distribute कर सकें. This has to be globally unique. इसको क्या होना चाहिए? This has to be globally unique. Third one will be deployment and use. Let's have a look at this. The component model includes a specification of किस चीज की, of how components should be packaged for deployment as independent executable entities. As we people know that all of the components generally are the independent exclusive entities. ठीक है, इन components का package होगा deployment के लिए जो कि independent होगा और executable entities के तौर पर होंगी. ठीक है, किस तरह से हमारे components का हम packages बनाएंगे, के पैकेज डेवलप करेंगे, ठीक है, उनकी डिप्लॉयमेंट के लिए किस तरह की डिप्लॉयमेंट, एज एन इंडिपेंडेंट एंटिटी, एज द एग्जीक्यूटिबल एंटिटीज. ठीक है जी, इसके बाद द टॉपिक ऑफ डिस्कशन इज द मेजर टॉपिक फॉर टुडे इज द कंपोनेंट सिस्टम्स. कंपोनेंट सिस्टम्स, ईच एंटिटी इज एन ऑब्जेक्ट. यस, वी नो दैट every entity, every single component एक आपका entity है और entity आपकी object है that provides services to other components. एक component दूसरे component को services provide भी करता है और services लेता भी है and receives services from other components as well. Yes, component communication is through a middleware system. अब ये communication होगी, services लेन देन का काम होगा. This will be with the help of your middleware system. Component communication is through a middleware system. And जो आपको standards मैंने बताए थे, I was discussing Corba, COM, .NET and Enterprise Java Beans. Although different are, but rather similar in this view. They are, we know that although they are different, but they are similar, rather similar in this view. क्या है जी, भी अब आप देखें मिडल में आपको एक कम्युनिकेशन मिडलवेयर नजर आ रही है जी. मिडलवेयर फॉर द कंपोनेंट कम्युनिकेशन, हेयर ऑन द टॉप साइड फॉर एग्जांपल कॉम कंप्यूटर वन, कंप्यूटर टू, कॉम फोर, कॉम फोर, कॉम वन, कॉम टू, कॉम थ्री, कॉम फोर, ये कॉम फोर, कॉम फोर, दैट वी कैन सी ऑन द टॉप. दिस इज कॉम वन एंड इट्स कॉमन सर्विसेज. दिस इज द सर्वर, दिस इज कॉली एंड the caller on the bottom side. Communication की एक तरफ
आपके पास क्लाइंट है कम्युनिकेशन के, दूसरी तरफ आपके पास है कॉल, ये सर्वर है, एक तरफ कॉलर है, क्लाइंट है और दूसरा सर्वर है, ये मीडिएटर है जी आपका, दिस इज द कम्युनिकेशन मिडलवेयर। कंपोनेंट की जो कम्युनिकेशन है इज थ्रू दिस पर्टिकुलर, ये वाला जी जहां पे मैं आपको पॉइंट कर रहा हूँ, थ्रू अ मिडलवेयर सिस्टम, राइट। सो मिडलवेयर कोऑर्डिनेट्स द इंटरैक्शन बिटवीन द कंपोनेंट्स एज वेल एज द मिडलवेयर प्रोवाइड्स लोकेशन ट्रांसपेरेंसी। यस, इंपॉर्टेंट थिंग टू अंडरस्टैंड, द मिडलवेयर प्रोवाइड्स लोकेशन ट्रांसपेरेंसी इन दैट, ये लोकेशन ट्रांसपेरेंसी प्रोवाइड करता है सो दैट इट इज नॉट नेसेसरी फॉर कंपोनेंट्स टू नो द फिजिकल लोकेशन ऑफ द कंपोनेंट्स। इसने मेंटेन करना है लोकेशन की ट्रांसपेरेंसी, तो मिड कंपोनेंट्स का फिजिकल लोकेशन जानना जरूरी नहीं है, इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ योर मिडलवेयर टू प्रोवाइड द लोकेशन ट्रांसपेरेंसी। ऑल्सो मिडलवेयर में ऑल्सो सपोर्ट पैरामीटर कन्वर्जन, यस इट ऑल्सो सपोर्ट फॉर पैरामीटर, प्रोवाइड्स यू द सपोर्ट फॉर द पैरामीटर कन्वर्जन इफ डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आर यूज। अगर आप डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस अपने डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स को यूज करते हैं, दे आर यूज टू इम्प्लीमेंट कॉम्पोनेंट्स then and event detection and communication. So middleware will support parameter conversion if you are using different kinds of programming languages. So coordination mein ye kaam bhi bada iska important hai parameter conversion. After that there can be several steps involved in the provision of common services. Agar hum is provision ki baat karte hain, if we talk about the provision of common services, there are several steps involved in this. What are these? Let's have a look at this. First one, the provision of stub procedure, let's say, with the same interface as the call component. And after that, calling this stub procedure initiates a call to the system middleware. Yes, in figure you can see. Call to the middleware, stub procedure. After that, the system middleware running on comp1 accepts the call, there in the figure, in the comp1 accepts the call and discovers the location of called component. Wo uski location ko discover karega called component. After that, what will happen? It translates the parameters into standard format, translate karega parameter ko standard format mein. And send these, उसको कहाँ पे भेजेगा? To comp2 along with the request to call, और वो request के साथ भेजेगा, with the request to call the required component. कौन सी request? जो हमें required component चाहिए, उसके लिए, वो request उसके साथ वो भेजेगा, extended format में. फिर क्या होगा? The middleware on comp2 converts the parameters. The middleware on comp2 here. The middleware on the comp2. ये क्या करेगा? The middleware on the comp2 converts the parameters into the appropriate format. ये उसकी appropriate format में इसको convert करेगा for the language of called component, called component की language में उसके लिए, and then calls that component. फिर वो जाके उस component को call करेगा, ये करता है. उसकी execution होने के बाद, after execution, the called component returns the result. ये bold की हुई बात, जो आपने कॉल किया था, कॉल कंपोनेंट रिजल्ट को रिटर्न करेगा टू द मिडलवेयर. ये देखें जी, वो कंपोनेंट क्या करेगा? मिडलवेयर को रिजल्ट सेंड करेगा, ठीक है, रिजल्ट सेंड करेगा टू द मिडलवेयर ऑन कॉम टू पे, विच देन ट्रांसलेट्स दिस इनटू द मिडलवेयर स्टैंडर्ड फॉर्म. वो दोबारा उसकी कन्वर्जन कर देगा उसके स्टैंडर्ड फॉर्मेट में मिडलवेयर के. द रिजल्ट इज ट्रांसमिटेड टू द मिडलवेयर ऑन कॉम. फिर देखें बैकवर्ड हम जा रहे हैं, रिजल्ट इज ट्रांसमिटेड जहां से आए थे, ट्रांसमिटेड टू द मिडलवेयर ऑन कॉम पर चला गया, व्हिच देन ट्रांसलेट दैट इनटू द एप्रोप्रिएट लैंग्वेज फॉर्मेट. फिर वो दोबारा उसको ट्रांसलेट करेगा इसकी एप्रोप्रिएट लैंग्वेज फॉर्मेट में, इन रिटर्न इट टू द ओरिजिनल कॉलिंग कंपोनेंट, और दोबारा जो कॉलिंग कंपोनेंट था उसको वापस पहुंचा देगा. देखिए इस तरह की साइकिल आपका बार बार रिपीट हो जाएगा, स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट कंपोनेंट टुवर्ड्स द फोर्थ एंड बैक 4 2 1 या 4 3 2 1, जैसे भी आपका सीक्वेंस होगा, जो भी कॉम्पोनेंट का नंबर होगा या वट एवर जो आपने सिस्टम डिजाइन किया होगा, इस तरह ये काम करेगा. मिडलवेयर सपोर्ट ये चल रही है हमारे पास, इसको हम कंटिन्यू करते हैं. कंपोनेंट मॉडल्स आर द बेसिस फॉर मिडलवेयर. यस, दीज कंपोनेंट मॉडल्स आर एक्चुअली द बेसिस फॉर मिडलवेयर.
that provides support for executing components. ये फिर क्या provide करती है? It provides support for executing components. देखिए हम देख चुके हैं कि कैसे support हुई. Component model implementations, ये जो implementation है क्या provide करती है? आपको platform services भी देती है. Platform services that allow components क्या करती थी? That allow the components, किस बात के लिए allow करती हैं? Allow components written according to the model, कि वो model के मुताबिक ही लिखा गया है. किसके लिए? टू कम्युनिकेट एंड इंटर ऑपरेट इन अ डिस्ट्रीब्यूटेड एनवायरनमेंट. क्यों? कि जब हमारे पास डिस्ट्रीब्यूटेड एनवायरनमेंट होगी तो डेफिनेटली हमने इंटरेक्शन होगा, डिफरेंट कंपोनेंट्स का इंटर ऑपरेबिलिटी आएगी. डिस्ट्रीब्यूट करेंगे सर्विसेज को तो डेफिनेटली हमारे पास सर्विसेज रिक्वायर्ड भी हैं कंपोनेंट के लिए, और सर्विसेज हम देनी भी हैं. सर्वर भी हैं, क्लाइंट भी है. क्लाइंट आपका दोबारा सर्वर बन जाएगा इन सेंस के अगर उसने आगे भी सर्विसेज देनी है अगर आपने एसोसिएटेड कंपोनेंट्स को. तो प्लेटफॉर्म सर्विसेज आपको अलाउ करती है कि आपने उसको अकॉर्डिंगली उसके मॉडल के मुताबिक जो है कंपोनेंट राइट किया गया है, सो दैट कम्युनिकेशन आसान हो. सपोर्ट सर्विसेज दैट आर एप्लीकेशन इंडिपेंडेंट सर्विसेज. यस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. एप्लीकेशन कोई भी हो, प्लेटफॉर्म कोई भी हो, या लैंग्वेज डिफरेंट हो. मैंने आपको बताया था प्लेटफॉर्म, मैंने आपको स्टैंडर्ड बताया था, जिस तरह कॉर्बा है या आपका एंटरप्राइज जावा बीन्स है या डॉट नेट है, जो भी हो. तो यूज बाय डिफरेंट कंपोनेंट्स. एप्लीकेशन इंडिपेंडेंट सर्विसेज यूज बाय डिफरेंट कंपोनेंट्स, इनको हॉरिजॉन्टल सर्विसेज भी कहा जाता है. ये उनको भी सपोर्ट करता है हॉरिजॉन्टल सर्विसेज को. आगे चल के बताऊंगा मैं, अभी आ रही हैं कि हॉरिजॉन्टल सर्विसेज कौन सी हैं. टू यूज सर्विस प्रोवाइडेड बाय अ मॉडल, इन सर्विस को देखें. टू यूज सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय मॉडल, कंपोनेंट्स आर डिप्लॉयड इन अ कंटेनर. हमने सर्विसेज जो प्रोवाइड की गई हैं मॉडल के जरिए, उनको डिप्लॉय करने के लिए हमें कंपोनेंट को एक कंटेनर में रखना पड़ता है. क्या होता है? दिस इज अ सेट ऑफ इंटरफेसेस. ए सेट ऑफ इंटरफेसेस है यूज टू एक्सेस द सर्विस इंप्लीमेंटेशन, जो कि सर्विस को इंप्लीमेंट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है. उसको तभी एक्सेस करते हैं जब सर्विस की इंप्लीमेंटेशन करनी है. कंटेनर के अंदर हम वो रख देंगे डिप्लॉय करने से पहले, ठीक है, जिनको अपने डिप्लॉय करना है. अच्छा, ये देखिए जी, अभी बात कर रहा था मैं आपको हॉरिजॉन्टल सर्विसेज की. हॉरिजॉन्टल सर्विसेज और प्लेटफॉर्म सर्विसेज. हॉरिजॉन्टल सर्विसेज में आपकी कंपोनेंट मैनेजमेंट होगी, यू विल हैव द ट्रांजेक्शन मैनेजमेंट, एंड यू विल ऑल्सो हैव द रिसोर्स मैनेजमेंट. कंपोनेंट मैनेजमेंट में आपकी कंकरेंसी है, ट्रांजेक्शन मैनेजमेंट में आपकी परसिस्टेंस है, रिसोर्स मैनेजमेंट में डेफिनेटली आपकी सिक्योरिटी आ जाती है, और प्लेटफॉर्म सर्विसेज में आपकी एड्रेसिंग होगी, एड्रेसिंग इंफॉर्मेशन होगी, इंटरफेस की डेफिनेशन होगी, इंटरफेस में क्या चीज़ें शामिल हैं, ठीक है. एक्सेप्शन मैनेजमेंट है, कोई एक्सेप्शन आती है तो उसकी मैनेजमेंट है, और आपस में कंपोनेंट्स की कम्युनिकेशंस. ये कौन सी सर्विस में आती है जी, कौन सी कैडर में आती है, याद रखिएगा. दिस विल ऑलवेज बी अवेलेबल आई मस्ट से इन द प्लेटफॉर्म सर्विस ब्लॉक में आएंगी. ये जनरली हॉरिजॉन्टल में नहीं आती है, प्लेटफॉर्म सर्विसेज में आती हैं. थोड़ा सा कंपैरिजन भी करूंगा, आई विल कंपेयर सम ऑफ द थिंग्स. कॉर्बा वर्सेस कॉम वर्सेस डॉट नेट एंड वर्सेस एंटरप्राइज जावा बीन्स. लेट्स से ऑब्जेक्ट रिक्वेस्ट ब्रोकर ओआरबी ट्रेडर सर्विस. आई हैव कॉर्बा. कॉर्बा का फीचर क्या जी? लैंग्वेज इंडिपेंडेंट है, लैंग्वेज जो मर्जी हो उसको सपोर्ट करेगा किसी को. लोकेशन डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसपेरेंट है. इंटरफेस डेफिनेशन लैंग्वेज, इट इज आइडियल बेस्ड प्लेटफॉर्म. वी हैव सोर्स कोड और बाइनरी. व्हाट विल हैपन? स्टब प्रोसीजर इज देयर. इट इज स्केलेटन एंड ऑब्जेक्ट अडैप्टर इज देयर ऑन दिस प्लेटफॉर्म. इंटर स्पेसिफिकेशन इन आइडियल. आइडियल इंटरफेस डेफिनेशन लैंग्वेज विल बी देयर दैट विल हेल्प आउट टू जनरेट स्केलेटन स्टब एंड स्टब फॉर द ओआरबी. That will be your Java client. That can be your C client. That can be your server side. That can contain the server C++ or server Java. So it will, because we are saying that it is language independent, so it can support all of these. This will here at this layer, at this point, we'll have a job object adapter to handle these things, and we'll have on this layer we'll have the ORB object. Request broker services. In the DCOM ActiveX proprietary and binary services, you can see component stub procedure is there, COM skeleton is there, and ideal skeleton is there. A slight difference is there. Server is, you can introduce
multiple servers there. Here we have only one server. You can introduce multiple servers there. Server C++, server Java, or server C++, and again, other servers you can see. This is the client. Client is in C++ working, and client also are working in the Visual Basic. So we have Monica's registry form. Here we have ORB, here we have MR. And much like the same with .NET platform, it is also language independent. Its distribution is transparent. It has no IDL. इसके पास इंटरफेस को डिफाइन करने के लिए कोई लैंग्वेज नहीं होती, कम अज कम सी शार्प के लिए तो होती नहीं है ना। सी एल आर इसमें होता है, कॉमन लैंग्वेज रन टाइम इसमें मौजूद होता है। ये चीज़ ये देखें, लेयर होती है, ये लेयर एसोसिएटेड है सारी। ये डॉट नेट की सी एल आर, ये सी एल आर, सी एल आर, ये सर्वर साइड डॉट नेट है, ये क्लाइंट सी शार्प है, और ये क्लाइंट जावा डॉट नेट है। इसके इसको सपोर्ट कर रहा है डॉट नेट प्लेटफॉर्म, ठीक है जी, इन सारे प्लेटफॉर्म को सपोर्ट कर रहा है। सी एल आर क्या है? कॉमन लैंग्वेज रन टाइम इन्वायरमेंट। इसके लिए कॉमन लैंग्वेज रन टाइम इन्वायरमेंट क्लाइंट के लिए, कॉमन लैंग्वेज रन टाइम इन्वायरमेंट फॉर क्लाइंट जावा, जावा बीन्स और एंटरप्राइज जावा बीन्स। दे आर इवेंट बेस्ड, इवेंट जनरेट होते हैं जी इसमें। ट्रांसपेरेंट डिस्ट्रीब्यूशन बाय रिमोट मैथड इन्वोकेशन, आर एम आई इसमें होता है जी, रिमोट मैथड इन्वोक होता है जी, रिमोटली आपका मैथड इन्वोक होता है, ठीक है। जावा ऑब्जेक्ट स्पेशलाइजेशन होती है इसमें, सोर्स कोड और बाइट कोड होता है जी। ये आपका बीन जावा, ये आपका जावा बीन, ये भी जावा बीन, और यहाँ पे आपकी जावा बीन नहीं है, यहाँ पे आपके सर्वर साइड पे आपकी सी प्लस प्लस है। ये आपका इसमें आइडियल है, ये आपका आइडियल स्केलेटन इसमें होता है। इंटरफेस डेफिनेशन लैंग्वेज इसमें होती है, जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड अडॉप्टर की कॉरेस्पॉन्डेंस पे काम कर रहा होता है, जो इवेंट बेस्ड होती है, और ये इवेंट आपकी इन्फोबस ये है आर एम आई, जिसको मैं आर एम आई कह रहा हूँ। रिमोट मेथड इन्वोकेशन यहाँ पे होगी, यहाँ पे आपके इवेंट जनरेट होंगे, ठीक है। इसका भी जावा बीन, इसका भी जावा बीन, इसका भी जावा बीन, तीनों प्लेटफॉर्म्स के लिए हम कह सकते हैं। फॉर एग्जांपल डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं। तो ये जी थोड़ा सा मैंने साइड बाय साइड कंपैरिजन किया था। अगर यहाँ साइड बाय साइड अगर मैंने स्टार देने हों, या इसको मैंने आप कह लें कि रैंकिंग करनी हो, तो रेटिंग फैक्टर भी इसके कुछ दिए हुए जी। इवन दो द रेटिंग ऑफ tools or platforms will always be somewhat subjective, the rating for component technologies is provided. Even though you can say the rating of tools or platforms will always be somewhat subjective, matter karte hain the rating for component technologies, ki kya hum technology component provide kar rahe hain, uski rating kya hai, us pe bhi base karti hai. Agar aap dekhe rating factor mein complex mein scalability, isko hum 4 stars we are assigning. Enterprise Java Bean mein bhi 4 star assign kiye gaye hain, Corba mein bhi 4 star assign kiye gaye hain. ईज ऑफ डेवलपमेंट किस में ज़्यादा है जी? कॉम्प्लेक्स में ज़्यादा है, ईजेबी में ज़्यादा है, लेकिन कॉर्बा में डेवलपमेंट ईज नहीं है, ईजी डेवलपमेंट नहीं है, वो थोड़ी सी कम है, 1 star, इसलिए उसको लेस दिया गया 3 star. इफ़ यू कैन सी द सिक्योरिटी, यू कैन गिव द 4 stars, ईजेबी आल्सो कैन गेट 4 stars, कॉर्बा आल्सो कैन गेट 4 stars. एंड इफ यू टॉक अबाउट द स्टेटस एंड देयर स्टेट, द करंट कॉम्पोनेंट स्टेट मैनेजमेंट, आई विल give the complex the 3 stars, I will give EJB 4 stars, and Corba will have 4 stars. It is slightly decreased level. Deployment isko 3 star dunga, EJB 2 stars, and 4 stars for Corba. Corba has the prominent factor over there in deployment. Deployment iski achhi hai. Robustness 3 star complex, EJB ki bahut thodi hai 2 star, aur Corba ki bhi थोड़ी है। प्लेटफॉर्म सपोर्ट कौन देता है जी? कॉम्प्लेक्स 2 star दूंगा, ईजीबी को 4 star दूंगा, ज्यादा प्लेटफॉर्म सपोर्ट इसकी अच्छी है एंटरप्राइज जावा बीन्स की। देखिए कुछ चीजें कॉर्बा की बेहतर है, कुछ चीज की कॉम्प्लेक्स की, कुछ चीजें जो है ईजीबी की। इंप्लीमेंटेशन में देखें तो कॉम्प्लेक्स की इंप्लीमेंटेशन अच्छी है, ईजीबी की स्लाइड थोड़ी सी कम है। ईजीबी हैज द रेटिंग ऑफ 3 star. दीज आर द स्केलेबिलिटीज एंड रेटिंग फैक्टर्स। सो इन द लास्ट थोड़ा सा मैं आपको बताता चलूंगा ये इसके बारे में, प्रोसेसेस के बारे में। सी बी ई प्रोसेसेस विल डिस्कस इन द नेक्स्ट लेक्चर, बट लेट्स हैव अ लुक एट द ओनली जस्ट द डायग्राम इन द डिटेल डिस्क्रिप्शन। द डिटेल डिस्क्रिप्शन विल सी इन द नेक्स्ट लेक्चर। सी बी एस ई प्रोसेसेस, फर्स्ट वन इज सी बी एस ई फॉर रीयूज, सी बी एस ई विद रीयूज, कॉम्पोनेंट एक्विजिशन,
component management, component certification, and component repository. These are the CVSE processes. At this level, we will have the specifier, designer, integrator, or maintainer. At what level? CVSE with reuse. In this process, we will have the external actor will be the your specifier, designer, integrator, or maintainer in this visual diagram. Here, CVSE for reuse, we'll have the domain analyst, designer, implementer, maintainer, market analyst. With and for, these are the different processes in the CVSE processes environment. And if I talk about the component acquisition process, CVSE process, librarian can be there, vendor can be there, broker can be there. And if I talk about the component management, librarian can be there, component certification, local or external certifier. और ये इनको डिटेल में मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करूंगा. जस्ट हमने इसको देखना था कि कौन कौन से प्रोसेसेस हैं. आई रिपीट वंस अगेन, सीबीएसई फॉर रीयूज, सीबीएसई विद रीयूज, कंपोनेंट एक्विजिशन, कंपोनेंट मैनेजमेंट, कंपोनेंट रिपोजिटरी एंड कंपोनेंट सर्टिफिकेशन. सो दीज आर द सीबीएसई प्रोसेसेस. वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट लेक्चर इंशाल्लाह वन बाय वन. सो माय डियर स्टूडेंट्स, आई विल स्टॉप देयर. So take good care of yourself.